गुजरात में 577 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। शहर पानी में डूब गया, जेल से कैदी लाहौर मुंतकिल कर दिए गए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम आपको लेकर चलेंगे गुजरात, जहां पिछली रात होने वाली रिकॉर्ड 577 मिलीमीटर बारिश ने शहर को बुरी तरह मुतासर किया है। कई इलाके पानी में डूबे हुए हैं, तालीमी इदारे बंद हैं और जेलों तक में पानी दाखिल हो गया है। सूरत हाल इस कदर संगीन है कि कैदियों को लाहौर और गुजरांवाला मुंतकिल करना पड़ा। आइए आपको तफसील से बताते हैं। गुजरात में मूसलाधार बारिश के बाद ना सिर्फ अंदरून बल्कि दर्जनों देहात भी पानी में घिर गए। बरसाती नाले बिफर गए और गली मोहल्लों में कमर तक पानी खड़ा हो गया। सिर्फ 24 घंटों में रिकॉर्ड 577 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। कई इलाके अब भी पानी में डूबे हुए हैं और शहरियों को नक्लो हरकत में शदीद मुश्किलात का सामना है। डिप्टी कमिश्नर नूरुल ऐन कुरैशी ने हंगामी नोटिफिकेशन जारी करते हुए ऐलान किया है कि गुजरात भर के तमाम तालीमी इदारे आज के दिन बंद रहेंगे। ये फैसला तलबा और असातिज़ा की हिफाजत को मद्देनजर रखते हुए किया गया है। महकमा ज़राअत के मुताबिक सैलाब और बारिश से मूंजी चावल की खड़ी फसल शदीद मुतासिर हुई है, जिसकी कटाई अक्टूबर में होना थी। इसके अलावा सब्जियां और फलों की फसलें भी तबाह हो गईं। ये नुकसान किसानों के लिए बहुत बड़ा धचका है। गुजरात की डिस्ट्रिक्ट जेल और सेशन कोर्ट में भी पानी दाखिल हो चुका है। कैदियों को हंगामी तौर पर लाहौर और गुजरांवाला मुंतकिल कर दिया गया है। इससे पहले भी सियालकोट जेल से 1007 कैदियों को मुख्तलिफ शहरों में मुंतकिल किया गया था। फ्लड कंट्रोल हुकाम के मुताबिक मदीना सैदा के करीब हिफाजती बंद बांधा जा रहा है ताकि पानी को बरसाती नाले में मोड़ा जा सके। गुजरांवाला से मशीनरी और गाड़ियां भिजवा कर पानी की निकासी का काम शुरू कर दिया गया है। नाज़रीन, गुजरात की ये सूरत हाल हमारे लिए एक बड़ा सबक है कि कुदरती आफात के सामने इंसान किस कदर बेबस है। शहरियों को चाहिए कि वो इंतज़ामिया से ताउन करें और गैर ज़रूरी तौर पर घरों से बाहर ना निकलें। हम दुआगो हैं कि अल्लाह ताला गुजरात और मुतासरा अवाम को इस मुश्किल घड़ी से निकाल लें।